हेलो गाइस, आज का व्लॉग बहुत खास होने वाला है क्योंकि आज मैं जाने वाला हूँ गरीब देश पाकिस्तान। ओए, ये क्या बोल रहा बंदर? दोस्तों, आज सुबह 11 बजे मेरी फ्लाइट है और इस व्लॉग में मैं पाकिस्तान की पोल खोलने वाला हूँ, इसलिए जो भी पाकिस्तानी व्यूअर है पाकिस्तान इस वीडियो से दूर रहो। भाई मेरी टैक्सी अभी तक आई क्यों नहीं? गाइस फाइनली मेरी टैक्सी आ गई है। ड्राइवर साहब एक बात बताओ, आप क्या आपको एआई से डर लगता है? साहब एआई को मैं अपने पॉकेट में रखता हूँ। दोस्तों एयरपोर्ट पहुंच गया, अब चलते हैं अंदर। पासपोर्ट निकाल लेता हूँ यार, बंदर समझ के कोई बाहर ही ना रोक दे।